प्रयागराज के सरायनगर थाना क्षेत्र में आए तूफान और बारिश ने जमकर तबाही मचा दी है। तूफान की चपेट में आकर एक बड़ा पेड़ थाने परिसर में बने जनसुनवाई गुंबद पर गिर गया है। हादसे में जनसुनवाई स्थल पर रखी कई कुर्सियां और टेबल पूरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो गई है। गनीमत रही कि इस घटना के समय वहां कोई मौजूद नहीं था, जिससे किसी प्रकार की जनहानि नहीं हुई है। अचानक हुए इस हादसे से थाने परिसर में अफरा तफरी मच गया, माहौल बिगड़ गया। स्थानीय लोगों के अनुसार तेज आंधी के साथ हुई बारिश ने इलाके में कई जगह नुकसान पहुंचाया है। वहीं थाना प्रशासन द्वारा क्षतिग्रस्त हिस्से का निरीक्षण कर साफ सफाई और मरम्मत का कार्य शुरू करवाए जाने का आश्वासन दिया गया है और जल्द ही इस क्षतिग्रस्त स्थान को दुरुस्त कर नया रूप दिया जाएगा। आप देख रहे हैं NAI न्यूज़ TV। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। साथ ही साथ आप क्या कुछ कहना चाहते हैं अपने विचार कमेंट में अवश्य करें।